आज मैंने मेरी मम्मी से पूछा कि पुलाव कैसे बनाते हैं और मैंने उनसे रेसिपी ली और उनकी रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें। एंड ये मेरी मम्मी की सिग्नेचर रेसिपी है। आप भी इसी तरह से बनाओ एक बार, ट्रस्ट में बहुत ज़्यादा टेस्टी पुलाव बनेगा। एंड टुडे इज डे 4 ऑफ माई रमज़ान सीरीज। तो मैंने ऑयल के अंदर डाले अनियंस और सारे खड़े मसाले, फिर डाली मैंने हरी मिर्ची, जिंजर गार्लिक पेस्ट एंड दही डाल के मैंने अच्छे से मिक्स किया। मैंने डाला 4 टेबलस्पून धनिया पाउडर, फिर मैंने डाली ग्रीन चिलीज एंड टमेटो, चिकन मसाला एंड सॉल्ट ऐड करने के बाद मैंने इसको अच्छी तरह से भूना। फिर वाटर ऐड करके मैंने राइस डाल लिया। फिर मैंने इसको 20 मिनट्स के लिए दम किया और तैयार है हमारा यम्मी टेस्टी सा पुलाव। आप भी इसे ट्राई करना और मुझे सब्सक्राइब करना मत भूलना। अल्लाह हाफिज।